डुग्गू बेटा, क्या कर रहे हो? ट्रेन बना रहे हो? किस चीज की? पिप पिप करने वाली। ये तो आप खिलौनों से अपनी ट्रेन बना रहे हो। चलो बताओ फिर कौन कौन से खिलौने आपने लगाए हैं ट्रेन में? अच्छा, ये भी लगाना था, फिर लगा दो। हवा चल रही है ना, इसीलिए जा रहा है। बना लो बना लो, फिर आप बताना कि आपने क्या क्या लगाया है। ओके, ठीक से रहेगा वो। ये देखो कितनी लंबी ट्रेन है डुग्गू की। देखो गाइस, कितनी लंबी ट्रेन बनी हुई है डुग्गू की। माचिस की लगा रहे हो? बन गई ट्रेन, बन गई। बना लीजिए बना लीजिए, उसको भी बना लीजिए। देखो मम्मी मक्खरी, देखो मामा मक्खरी के ऊपर छाला रखा हुआ, बिखरे बने हुए हैं। अच्छा, कितना बड़ा बाबू है, ये भी ट्रेन बनाता रहता है। हाँ भाई, ये तो ट्रेन ही बनाता रहता है हर समय। ओ, बन गई ट्रेन। फिर चलो बताओ क्या क्या आपने ट्रेन में लगाया है। प्यारी मक्खी लगाई है, खिलौना लगाई और ये वाला नाम बताओ, नाम क्या क्या है वो? ये पायल है, आटी से, लेकिन इसको मैं छूऊंगा नहीं। हाँ, छूना नहीं है, ऐसे ही बता दीजिए। सबका नाम बताइए, सबका नाम बताइए, वहाँ से बताइए, चाहिए वहाँ लास्ट से बताइए क्या क्या लगाया है आपने। खिलौने को बगल कर दीजिए, खिलौने को बगल कर दीजिए, फिर दिखेगा ना। हाँ चलो, अब बताओ सबसे पहले आपने क्या लगाया है। उसके बाद नहीं नहीं, वहाँ पे बताइए ना। ड्रम का ट्रक के आगे क्या लगाया है आपने, बताइए। हॉर्स भी लगा है, और क्या लगा है, बस लगाई है। बस के आगे क्या लगा हुआ है? एरोप्लेन। एरोप्लेन के आगे हाँ, उसके आगे ओ, ग्रीन कलर का क्या है उसको भी बताइए, वो भी बस है ना, स्कूल बस। ओ, बस के आगे क्या है फिर बताइए। अच्छा, गुनगुना है। ओ, आपने तो बहुत सारी लंबी ट्रेन बना दी। ओ, ये देखो गाइस, देखो देखो बच्चों, ये डुग्गू की ट्रेन में से एक डिब्बा निकल के भाग गया। हाँ, डुग्गू फिर से लगा रहा है, देखो। ये तो खराब हो गई, चल नहीं पाएगी, ट्रेन खराब हो गई, फिर उसको बनाइए ना ट्रेन को। अरे यार, कैसे बनाओ, ये तो बार-बार हवा से उड़ जा रहा है। हवा से उड़ रहा है, दूसरी चीज ले आइए, दूसरा कुछ लगा दीजिए ट्रेन में। अच्छा, इसको नहीं लगाएंगे। हाँ, अरे ये तो मकड़ी को मारने आ रहा है यार, ट्रेन का डिब्बा तो मकड़ी को मार
इतनी प्यारी मकड़ी मेरी, फिर तो डिब्बा तो हमारी मकड़ी को मारने आ रहा है। अच्छा, आप ट्रेन तो बना दीजिए। ट्रेन कैसे चलेगी? ट्रेन टूट गई है। तू मेरी मकड़ी को मारता है। ओहो, आपको तो गुस्सा आ गया लगता है। देखो बच्चों, देखो डुगू तो गुस्सा हो गया है। क्यों गुस्सा हुए हो आप? वो मेरी मकड़ी को मारने आ रहा है। अच्छा अच्छा, चलिए बताइए उसमें कौन कौन से खिलौने हैं आपके, बता दीजिए। चलिए ठीक है, पहले ट्रेन तो बना दे। अच्छा, बना लीजिए, ट्रेन ही बना दीजिए पहले। देखो माटी का एक क्या है ये? ब्रश है। ब्रश है? हाँ, ट्रेन बनता है। अच्छा, इसको लगा के ट्रेन बनाओगे? ये देखो। ओ देखिए देखिए भाई, सब लोग देखिए, ट्रेन बन गई है। डुगू ने ट्रेन को बना दिया। छूट गई। ये देखो मम्मा, माटी का ब्रश तो इसके अंदर छूट गई। छूट गई? हाँ। चलिए कोई बात नहीं, ट्रेन तो बन गई आपकी। नहीं मम्मा, अभी तो इसको याद लगानी पड़ेगी। पहले कि अरे बन गई? अरे मुझे तो मकड़ी काटने। अरे भागो भागो। कहाँ है मकड़ी भाई, कहाँ है? और देखो पिंक मकड़ी काटने आ रही है। ओ वही मकड़ी है जो मुझे काटी थी और तुमकी रात में काटने आ रही है। भागो भागो जल्दी भागो। और बच्चों को दिखाओ उसमें क्या क्या है, खिलौने दिखा दो बच्चों को। अच्छा। हाँ दिखा दो। ये देखो बच्चों, एक मेरा बैलून पहनने वाला। ओ कलर डालने वाला है। हाँ और दिखाओ, और क्या है आपके पास, दिखाओ। मेरे पास एक पिंक कलर है। एक देखो बच्चों, एक मेरा पिंक कलर। ये कौन सा कलर है? पिंक तो नहीं है ये। अरे ये तो मैंने भूल गई, तो येलो है। हाँ, फिर और बताइए, और क्या क्या है आपके खिलौने की टोकरी में? चलो निकाल के दिखाओ बच्चों को। अच्छा, बच्चों को दिखाता हूँ। हाँ दिखाइए। ये देखो मेरी बड़ी गाड़ी का टायर। हाँ हाँ, और दिखाइए क्या है, बगल में रख दीजिए उसको, नीचे ही रख दीजिए। हाँ, दूसरा चीज दिखाइए क्या है। अरे मेरे पास तो एक ग्रीन और पिंक है। ओ ग्रीन और पिंक कलर भी है। और देखिए और क्या क्या है आपके पास, देखिए। अरे यार, मेरा डिब्बा कहाँ गया लगाने का? कौन सा डिब्बा? अरे यार देखो मेरा मोबाइल। ये आपका मोबाइल है? हाँ आप इससे बात करते हो? हाँ, कोई कोई अंकल की बात करते हैं। अच्छा, करके दिखाइए फिर। देखो अंकल फोन उठा रहे हैं। अच्छा अच्छा, उठा लिए? हाँ उठाइए। हाँ, बात करिए फिर। हाँ आप सुनो, आप इसकी सुनो क्या की। आप बात करिए ना, आपने फोन लगाया, आप बात करिए, क्या बोल रहे हैं? बोल रहे हैं वहाँ पे मकड़ी होती उसके पास नहीं जाना है। एक ही बोल रहे हैं अंकल। अच्छा ओके, मकड़ी के पास फिर नहीं जाना है। हाँ, वो अंकल तेरे बगल में मकड़ी, उसके पास नहीं जाना, वो खतरनाक होती है। उसकी दांत बहुत तेज होते हैं, वो सब लोगों को उठा देता है। एक ही बोले अंकल की। अच्छा ओके, फिर मकड़ी के पास नहीं जाना आप। ओके। हाँ देखो चाचा उठा रहे। अब तो अंकल गए, अब तो चाचा उठा रहे। अच्छा अच्छा, चलो बच्चों को दिखा दो। और आपकी टोकरी में क्या है, खिलौने की टोकरी में क्या क्या है, दिखा दो। चाचा तो पता नहीं कहाँ है। कोई बात नहीं, बाद में चाचा कॉल कर लेंगे। आप अपना दिखा दीजिए बच्चों को खिलौने। अरे को लग रहा है तो चाचा उठा लेंगे अपने से। हाँ चलो फिर बताइए। अरे यार, पापा होंगे मम्मा। नहीं, वो हवा से है, पापा नहीं आए, हवा से खुल गया वो।
हाँ हाँ चाचा जी, वहाँ पे एक मकड़ी अंकल की बोले हुए हैं। हाँ मम्मा, अब इसको बंद करते हैं। बंद